हेलो दोस्तों, आज हम बेनाड्राइन कफ सिरप के बारे में बात करने वाले हैं। इसका उपयोग सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, सर्दी, जुकाम, एलर्जी की खांसी, गले की जलन और इसमें मौजूद दवा खांसी को दबाती है और बलगम को पतली करती है और एलर्जी को कम करती है। दवा खाने के बाद थोड़ा सा सुस्ती और नींद बहुत आती है। इसको शराब के साथ ना लें और इस खाने के बाद गाड़ी ना चलाएं और डॉक्टर की सलाह के बिना दवा ना लें। इसका उपयोग 6 से 12 साल के ऊपर के बच्चे को 5 ml और 12 साल से ऊपर के बच्चे को 10 ml देना चाहिए। ये दवा बहुत अच्छी है और ये पुराने से पुराने खांसी में काम करती है। इसका दाम कम से कम 170 से 80 रुपये है और बहुत अच्छा दवा है।